सब्सक्राइब कीजिए रमेश अजवाणा डायरी फार्म चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि पशुपालन से जुड़ी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। सभी भाइयों को रमेश अजवाणा की तरफ से राम राम सत श्री अकाल। रमेश अजवाणा डायरी फार्म पे सभी भाइयों का स्वागत करते हैं। जो भाई फेसबुक पे हैं, व्हाट्सएप पे हैं, वीडियो को शेयर करें। जितने भाई वीडियो पहली फेरी देख रहे हैं वो पास में लगे घंटे का बटन दबा लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपने मिलता रहा है। रेगुलर रूटिंग से ही अच्छे पशु दिखाने के प्रयास में हम रहते हैं। और इस भाई की एक बढ़िया जोटी आपने दिखावांगे कि जोटी आप तक दिखावांगे, बहुत ही बढ़िया जोटी है और अपना तो शौकिया तौर पर भाई ये जोटी दिखा रहा है। राम राम भाई साहब। राम राम भाई साहब। कौन से ब्यात किया मैं से? तीसरा ब्यात किया। तीसरे ब्यात में। गांव कौन सा आपका? मटोर गाँव। नाम क्या है भाई? मेरा नाम तो देवेंद्र है, उनकी दादा का नाम मिश्रा पंडित। अच्छा। और डिस्ट्रिक्ट कौन सी आपने? कैथल। डिस्ट्रिक्ट कैथल। तहसील तहसील कलियात आपकी। अच्छा, कितना दूध निकाल रही है आपकी बारी में? यह 20 किलो का है जी। 15 दिन की भी आई है। 15 दिन की भी आई है। 20 लीटर दूध इसमें तैयार है। नीचे क्या है इसका? नीचा काटड़ी है। नीचे काटड़ी है या काटड़ी सी की है? हाँ, नीचे काटड़ी है। ठीक। उसकी जड़ में आ जाओ थोड़ा। और पिछले ब्यात में तो कटड़ू था नहीं इसका? के देर क्या था? कटड़ा था, कटड़ी थी पहले ब्यात में। पहला ब्यात की काटड़ी थी जी जो। अब तो तीसरी बार ब्यारी है ले। हाँ, तीसरी बार ब्यारी है। और कटड़ी आपने कहाँ काटड़ी सेल कर दी जी, यूपी के ले गए थे। ब्याने के बाद बेची थी हाँ, कटड़ी? ब्याने के बाद। कितने की सेल करी है? 1.5 लाख की सेल। 1.5 लाख रुपए की सेल करी थी। हाँ। ठीक। खोल के दिखा भाई थोड़ा। और इस भाई लो भाई कोई भी भाई फ़ोन ना करे क्योंकि ये मैसेज भाई ने सेल नहीं करनी है और शौकिया तौर पर अपना दिखा रहा है। और 20 लीटर मौके के ऊपर दूध तैयार है मैस में और तीसरे ब्यात किया है। और बच्चे भी बहुत ही बढ़िया दे भाई ये मैस। जैसे भाई ने बताया भाई जो इसकी पहले ब्यात की कट्टी थी, खैर कम जद ब्याई जोटी है, वो कटड़ी भाई ने सेल कर दी ब्याने के बाद 1.5 लाख रुपए की। और देख क्वालिटी है जो मैस जोटी के अंदर ऑर्डर की बहुत ही बढ़िया है और बहुत ही वारी वर्कम जोटी है। ये देखिए जो पीठ है जोटी की चौड़ी फीट की है, हाइट थोड़ी इसकी बीच की है। जो सींग है देखिए गोल सींग, फेस बहुत बढ़िया मैस का, बहुत ही शानदार। और कुछ सेवा भी डिपेंड करा भाई, पशु की सेवा कराएंगे तो बहुत ही बढ़िया तैयार हो जाएगा क्योंकि इस भाई की सेवा बहुत ही बढ़िया है। और जो 2-3 जितने ही पशु ले रहे हैं अपने घर के ऊपर बहुत ही बढ़िया ले रहा है, अच्छी तैयारी कर रहा है। और देखिए ऑर्डर क्वालिटी है जो इस मैस की बहुत ही बढ़िया चौड़े ऑर्डर किया है, बिल्कुल पीछे की तरफ ऑर्डर निकलिया हुआ है, बहुत ही भारी वर्कम जोटी है और जेड ब्लैक है। जो इस जोटी का बॉडी स्ट्रक्चर है बहुत ही बढ़िया है। और आप चला फिर किसी के लिए दिखाओ भाई चलने फिरने में दिक्कत ना हो या कोई सरनैलपन हो, कुछ भी हो, आपके आगे आ जाए, आपके सामने आ जाए। और जो थाना देखिए बिल्कुल मुट्ठी का है और इन थानों में इन्फेक्शन होने का भी बहुत ही कम खतरा रहता है। और एक अच्छे फीमेल का आपको इस जोटी ने जन्म दिया है, बहुत ही बढ़िया। और जिस भाई ने बात करनी है इस भाई से स्क्रीन के ऊपर उसका नंबर मिल जाएगा। कमेंट में ज़रूर बताएं इस भाई की जोटी आपको कैसी लगी। आशा करूँगा सभी भाइयों को ये वीडियो पसंद आएगी। आखिर तक वीडियो देखने वाले भाइयों का धन्यवाद।